वेलकम टू घरेलू ज़िंदगी टिप्स। हेलो दोस्तों, मैं शालू अग्रवाल आज आपको खांसी को तुरंत ठीक करने के आसान घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। खांसी गले का रोग है जो छाती में जमा कफ, फेफड़ों, सांस की नली और गले में इन्फेक्शन के कारण होता है। खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी और कफ वाली। बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी ये खांसी अगर हो जाए तो इसका उपचार हम बिना दवाई लिए घर पर ही कर सकते हैं। आज मैं सूखी और कफ वाली दोनों प्रकार की खांसी को घर पर ही कैसे जल्दी से जल्दी ठीक कर सकते हैं, ये बताने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा मुंह में रखकर चूसने से खांसी का आना बंद हो जाता है। 1/4 चम्मच दालचीनी का पाउडर, आधा चम्मच शहद मिलाकर सेवन करने से सूखी खांसी तुरंत ठीक हो जाती है। 4-5 काली मिर्च को मुंह में रखकर चूसते रहें। दिन में 2-3 बार ऐसा करें। कैसी भी खांसी हो बहुत जल्द ठीक हो जाती है। काली खांसी को ठीक करने के लिए 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच पान का रस मिलाकर इसमें गुड़ या शहद डाल दें। अब इस मिश्रण को हल्का गुनगुना करके सेवन करें। कुछ ही मिनटों में खांसी आना बंद हो जाएगी। काली खांसी को ठीक करने का ये सबसे अचूक उपाय है। गले में जुड़ी हुई कोई भी समस्या हो जैसे खराश, दर्द, टॉन्सिल्स, छाले, सूजन, इन्फेक्शन, इनके लिए कच्ची हल्दी का आधा चम्मच रस सीधे गले में डाल ले और चुपचाप बैठे रहें। मुंह की लार के साथ ये रस नीचे उतर जाएगा। इस उपाय से आपको गले से जुड़ी कोई भी समस्या हो तुरंत ठीक हो जाएगी। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।